हम भी है भारतीय, हम भी है वफादार। हम भी दे सकते हैं वही प्यार, अगर मिले हमें एक सच्चा दिलदार। तुम रहते हो घरों में, पालते हो महंगी विलेती कुत्ते, जिसके बाल है घने, दिखने में है बड़े प्यारे। बांटते हो हमें जातों में, पर ये ना जानो गर्मी की देश में घने बाल से होते हैं हम परेशान। बीमार पड़ते हैं ज़्यादा, तब अपनी खर्चा बढ़ाते हो, अपनी शान दोस्त खरीद कर दिखाते हो, हमसे अपना शौक पूरा करते हो। पर हम तो है एक प्राण ही, होती है हमें भी दर्द जब तुम हमें बीमार छोड़ चले जाते हो। तुम बोलते हो हम एक अच्छा ब्रीड नहीं है, तुम बोलते हो हम एक अच्छा ब्रीड नहीं है। क्या तुम्हारा ब्रीड कुछ अलग है हमसे? तुम भी हो भारतीय, हम भी है भारतीय। घर में जगह देकर तो देखो, दिल पे जगह बना लेते हैं हम। तुम पर हम भी मर मिट सकते हैं, एक ही मिट्टी से बने हैं हम। ये देश जितना है तुम्हारा, उतना ही है हमारा। हम भी है भारतीय, हम भी है वफादार। हम भी दे सकते हैं प्यार, अगर मिले हमें एक सच्चा दिलदार। 75वीं स्वतंत्रता दिवस की सालगिरह पर सबको हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, वंदे मातरम।